सरदार, आपसे बड़ा नपोरा आदमी मैंने कहीं नहीं देखा। अबे क्यों इज्जत के पिछवाड़े में खंजर घोप रहा है, खुल के बोल। वैसे तो रोज पूछते हो होली कब है, होली कब है, पर आज नहीं पूछा। हाँ तो बता बे कालिया, कब है होली? अबे सरदार के रूप में धूप में तले हुए पकौड़े, होली आज ही तो है। बिल्कुल सही बोला, आज ही है होली। अबे तो ठकुराल खड़ा क्यों है, रंग लगाना मेरे को। मदरा गबरू, गुर्राने की आदत गई नहीं तेरी, गुस्सा क्यों करता है? होली प्यार का त्योहार है, कलर लगाना। गबरू चल मंगा कलर, मंगा, लगाता हूँ। सांभा लेकर आ। सरदार तेरे पिछवाड़े में खुजली है क्या? कभी 2 रुपए हथेली पर रखे नहीं, बस काम बताता रहता है। जल्दी लेकर आ वरना। वरना क्या कर लेगा तू छटिंदर सरदार? वरना मैं खुद ले आऊंगा। तू तो नाराज हो गया सांभा। आ गया लाइन पर, चल लेके आता हूँ, लेकिन लास्ट बार जा रहा हूँ, आज के बाद मुझे कोई काम मत बताना। ठाकुर अब लगा कलर, अब खेलते हैं होली। अरे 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 मार दिया रे ठाकुर, ये तूने क्या किया? ए ठाकुर ये क्या बदतमीजी है? मैं तो ऐसे ही कलर लगा सकता हूँ, जब तेरे को मालूम है मेरे हाथ नहीं है तो मुझे क्यों मजबूर कर रहा है होली खेलने के लिए? अरे मैं तो भूल ही गया था, क्या करूँ यार, याददाश्त की लंका लगी पड़ी है। मैं क्या बोलता हूँ सरदार, गांव में चलते हैं, बहुत चिकनी चिकनी औरतें हैं, उनको रंग लगाते हैं और गले मिलते हैं। अरे नहीं, अगर किसी औरत को बुरा लग गया तो पकड़ कर धुनक देगी, बहुत दबंग दबंग औरतें पैदा हो रही हैं आजकल। सो तो है, ये नेट पर अंडा ज्ञान प्राप्त करके दबंग बन रही हैं। लेकिन सरदार आज के दिन कोई बुरा नहीं मानता, आज तो होली है। गबरू इसीलिए तो ये कहावत बनी है कि बुरा न मानो होली है, मेरे दिमाग से भी इसकी बात सही है। देख ले मैं पहले भी कई बार औरतों के हाथ से थोबड़ा पिटवा चुका हूँ। तब होली नहीं थी, गांव में चलते हैं, मुझे भी औरतों से गले मिलने का मौका मिल जाएगा। नहीं कालिया, पहले तू गांव में जाकर देख कर आ, कोई गड़बड़ तो नहीं है। गबरू डाकू होकर इतना मत डर, चलते हैं गांव में होली खेलने। ठाकुर मैंने औरतों के पैसे, जेवर, इज्जत, पता नहीं क्या क्या लूटा है, किसी ने पहचान लिया तो। अरे होली है, आज मैंने तेरा मुंह वैसे भी काला पीला कर दिया है, कोई नहीं पहचान पाएगा। सरदार सरदार। क्या हुआ, लगता है पुलिस आ गई फिर से। सरदार तुम रहे चूतिया के ढक्कन ही, मैंने तुमसे पहले भी कहा था चलते हैं गांव में। ऐसा क्या सांगड़ा है गांव में? सरदार गांव में बसंती को सब प्यार से रंग लगा रही हैं और सब गले मिल रही हैं। तू पक्का सच बोल रहा है ना? मेरा भी दिल मचल रहा है। चलो आज होली बसंती के साथ ही खेलते हैं। ठाकुर आगे मारकंडे खड़ा हुआ है, अभी जाने का फायदा ना है। इसके जाने का इंतजार करते हैं, पता नहीं कब जाएगा यो। जब तक ये काल यहाँ से नहीं जाता है, यहीं छुपकर यहाँ का नजारा देखते हैं। ए बसंती, आज होली है दिवाली नहीं, खुलेआम ये बॉम्ब क्यों बेच रही है? सर ये बॉम्ब नहीं है, बॉम्ब की शक्ल वाले गुब्बारे हैं। अच्छा जरा हमें भी फाड़ कर तो दिखा एक। ठाकुर ये बसंती बॉम्ब क्यों फाड़ रही है? अति सुंदर भाई अति सुंदर, मार्कंडे प्रसन्न हुआ, मैं भी अपनी घरवाली के लिए लेके जाता हूँ। ये बेचने के लिए नहीं है सर, यही फाड़ लो जितने फाड़ने हैं। मैं उसके पिछवाड़े पे मारूंगा, बहुत मजा आएगा, रंग बिरंगा पानी निकलेगा, बात को समझ बसंती। गबरू बड़ा आश्चर्य है, अब इस तरह से बॉम्ब फटने लगे हैं क्या? मेरे पास भी बॉम्ब है, ट्राई करके देखे क्या कैसे फटता है? नहीं अभी रख ले, पहले गले मिल लेते हैं बसंती से। मेरे पास कलर वाले इंजेक्शन भी हैं, जिसको लगाने के बाद आदमी 3 दिन तक मुंह से रंग बिरंगे झाग छोड़ता रहता है। मुझे तो बॉम्ब ही फाड़ने हैं। अब जाकर बसंती से गले मिलते हैं, होली का लुत्फ उठाते हैं, क्यों ठाकुर? अरे ठाकुर बोलता क्यों नहीं है? बोलेगा कहाँ से, वो तो पहुँच गया बसंती के पास। अरे हमारे साथ गेम खेल दिया। हैप्पी होली हैप्पी होली। पिचेट कौन है तू? जरा खुल के गले मिलने दो, आज तो होली है। मैं कहती हूँ पीछे हट। नहीं आज न छोड़ेंगे हम।
आज तो मैं गले मिलकर ही रहूंगा, ऐसा शुभ अवसर बार बार प्राप्त नहीं होता है। ठीक है, जी भर के गले मिल। मर गया रे, इसको निकालू कैसे, मेरे तो हाथ भी नहीं है, किसी से निकलवा लेता हूँ। गबरू यार, इस इंजेक्शन को निकाल, बहुत दर्द हो रहा है। तुझे गले मिलने की बहुत खुजली थी ना, अब ले मजा। निकाल दे, तेरा एहसान हो जाएगा। पहले मैं बसंती से गले मिलकर आता हूँ। ए बसंती, थोड़ी होली हमारे साथ भी खेलना। कलर तो मेरे पास है नहीं, बस ये थोड़े कलर वाले गुब्बारे बचे हैं। अरे वाह बसंती, मजा आ गया, एक और मार। सारे खत्म हो जाएंगे, बस तीन ही बचे हैं। ए कालिया, इस इंजेक्शन को निकाल मेरे पिछवाड़े से, बहुत दर्द हो रहा है। तुझे दर्द हो रहा है ना, तो तू खुद निकाल। यही तो बदनसीबी है मेरे साथ, मेरे हाथ ही नहीं है। मैं एक बार बसंती के साथ होली खेल लूं, बाद में निकाल दूंगा। सबको होली खेलने की पड़ी है, मेरे दर्द की किसी को परवाह ही नहीं है। अरे कालिया, तू भी एक बम वाला गुब्बारा बसंती से पिछवाड़े पर लगवा के दे, पिछवाड़े को कितना सुकून मिलता है। बसंती, मेरे पिछवाड़े पर भी मार कर एक गुब्बारा फोड़ो ना। अभी ले। वाह वाह, मजा आ गया, जीवन धन्य हो गया। वाह। ए सांबा, कम से कम तू तो इस इंजेक्शन को मेरे पिछवाड़े से निकाल दे। फालतू कामों के लिए टाइम ना है मेरे पास, मैं तो अपने सरदार की ना मानता। बात को समझ, जख्म बहुत गहरा हो चुका है। पहले मैं बसंती के साथ होली का मजा ले लूं, बाद में निकाल दूंगा। अगर इस गब्बर ने मेरे हाथ नहीं काटे होते तो मैं इस तरीके से दर्द में ना तड़प रहा होता। अब मैं कैसे निकालूं इस इंजेक्शन को। ले, सांभा भी आ गया, अब इसके पिछवाड़े पर भी एक बॉम्ब वाला गुब्बारा फाड़ दे। बस एक ही बचा है लास्ट। वाह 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 वाह, बहुत मजेदार लगा। वाह भाई, तुम्हारे इन बॉम्ब वाले गुब्बारों ने तो मजा ही खड़ा कर दिया। अगर एक दो गुब्बारा बचा है तो मेरे पिछवाड़े पे भी मारना। इन गुब्बारों में ऐसा क्या है जो हर कोई अपने पिछवाड़े पे पड़वाने के लिए व्याकुल हो रहा है, और मेरे पिछवाड़े में तो सुम्भा घुसेड़ दिया इसने। कसम से भाई, जब तेरे गुब्बारे पिछवाड़े पे पड़ते है ना, तो अलग ही मजा और सुकून मिलता है। कैसी बदनसीबी है मेरी, इनके पिछवाड़े को सुकून मिल रहा है और मेरा पिछवाड़ा दर्द से जख्मी हो जा रहा है। मार्कंडे साहब, गुब्बारे तो खत्म हो गए। अरे नहीं भाई, ये ना हो सकता, कह दोगी ये झूठ है। कैसे कह दूं, सारे ही खत्म हो गए। मार्कंडे साहब को निराश मत करो, एक गुब्बारा मेरे पास पड़ा हुआ है अभी, ये रहा। अरे तो छुपा कर क्यों बैठा है तू। हाँ इधर दे, मैं मारती हूँ मार्कंडे साहब के पिछवाड़े पर। अरे पागल हो गए हो क्या, वो असली बॉम्ब है, सब पड़ जाओगे। मार बसंती मार, देर मत कर। लगता है मेरे पिछवाड़े से भी बुरी दशा मारकंडे के पिछवाड़े की होने वाली है।